भारत के विभिन्न राज्यों में 9 सितंबर 2025 के मौसम की स्थिति में बदलाव देखने को मिल सकता है। भारत मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार उत्तर भारत के कई हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश और गरज के साथ बौछारें हो सकती हैं। दिल्ली में इस दिन हल्की बारिश और गरज के साथ बौछारों की संभावना है। महाराष्ट्र, गुजरात, पंजाब, हरियाणा और गोवा में भी भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। मौसम विभाग ने इन राज्यों में मछुआरों को समुद्र में न जाने की सलाह दी है। उत्तराखंड के उत्तरकाशी में भी 9 सितंबर को हल्की से मध्यम बारिश की संभावना है। मौसम विभाग ने इस दिन के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। कश्मीर में श्रीनगर और आसपास के क्षेत्रों में भी हल्की बारिश की संभावना है। उड़ीसा, असम, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के कुछ में भी हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। कर्नाटक और केरल में भी 9 सितंबर को हल्की बारिश की संभावना है। मौसम विभाग ने इन राज्यों में भी बारिश की चेतावनी जारी की है। यात्रा से पहले मौसम विभाग की ताजा जानकारी प्राप्त करना उचित रहेगा।